4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Inhale up, exhale down. 12, 13. श्वास को भर के हाथ ऊपर छोड़ के नीचे. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 एंड 30. रिलैक्स. तो इससे ऑक्सीजन का लेवल भी बढ़ता है हमारे फेफड़ों में, पूरी बॉडी में, और हमारे शोल्डर भी ओपन होते हैं, सर्वाइकल में लाभ होता है, फेफड़ों की क्षमता बढ़ती है और ब्रीदिंग प्रॉब्लम में भी लाभ होता है.